हल्का छोड़ो। स्टॉप करते हैं। एक लंबी सांस लो, छोड़ो, लंबी सांस लो, छोड़ो। हल्का वेरी गुड। यहाँ सर रखो, यहाँ पैर रखो, उठ जाओ, करवट लेके उठो। मेरे ऐसे नहीं उठने का, कभी भी एक साइड पे करवट लेके फिर उठने का। आ जाओ, दोनों हाथ पकड़ो, ऊपर से पकड़ो, इसको स्ट्रेट करो, छोड़ो हल्का। एक्सीलेंट, ठीक है, उठ जाइए। कैसा लग रहा है देखो, पैर छोड़ के बैठो, मूवमेंट करो, ऊपर नीचे, ऐसा ट्विस्टिंग मूवमेंट करो। ठीक लग रहा है? पहले से बेटर लग रहा है। खड़े हो जाओ, खड़े होकर चेक करो। तो क्या कंप्लेंट लेकर आए थे आप मेरे पास में? बैक में पेन, बैक पेन था, और क्या था? बॉडी पूरी मतलब स्टिफ थी, अकड़ गई थी। ठीक है, क्या किया तुमने उसके लिए? अभी कपिंग थेरेपी की है और कायरो की है। ठीक लग रहा है पहले से? पूरा फ्री लग रहा है ना? पेन वगैरह तो नहीं है? एक बार चेक करो फिर से, आगे बेंड होके देखो, पीछे जाके देखो थोड़ा सा। नहीं है ना कुछ भी? बेटर फील हो रहा है ना? चलेगा। थैंक यू। यस सर।